आप सबको पता है कि आप मेकअप करने के लिए जो हम ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करते हैं वो वेट होना चाहिए, सबको पता है। और सब लोग बोलते हैं कि वेट होना चाहिए, वेट होना चाहिए। अच्छा, आपको ये पता है आपने मेकअप कर लिया, मेकअप करने के बाद ब्यूटी ब्लेंडर को कभी भी आप बंद बॉक्स में या फिर सील पैक बॉक्स में नहीं रखोगे। आप उसको एयर टाइट कंटेनर में बिल्कुल नहीं रखोगे। आप उसको ऐसी जगह रखना जहाँ पर जब तक वो पूरा ड्राई नहीं हो जाता तब तक उसको खुली हवा में रखो, जहाँ पे उसको हवा लगती रहे। वरना अगर आप इसको आपने यूज़ कर लिया, वो तो डैम्प है, गीला है, अगर आप उसको किसी बंद कंटेनर में रख देते हो या फिर उसी के साथ जो डब्बा आता है उसमें रख देते हो, तो उसमें क्या होगा, उसमें फंगस लग जाएगी, उसमें बैक्टीरिया आ जाएंगे, उसमें जो आपने स्मेल उसकी बहुत एक अजीब सी स्मेल हो जाएगी, गंदी सी स्मेल हो जाएगी।